दोस्तों आज हम हमारे दोस्तों के साथ में ट्रेन में सफर कर रहे थे, लेकिन पता नहीं यार एक चोर आ जाता है और हमारा मोबाइल लेकर के भाग जाता है। दोस्तों बात कुछ ऐसी है, हम सभी दोस्त जाते हैं दिल्ली और दिल्ली से आते वक्त हम सभी दोस्त यार बैठ करके बातचीत करने लग जाते हैं और थोड़ी मस्ती करने लग जाते हैं, लेकिन हमें पता ही नहीं होता है और यार एक अनजान व्यक्ति हमारे पास में आकर के बैठ जाता है और हमें नोटिस करने लग जाता है कि यह लोग क्या कर रहे हैं। लेकिन हम सभी दोस्त यार हमारी बातों में लगे हुए थे, तभी यार वह हमारा मोबाइल लेकर के भाग जाता है। फिर हम सभी उसके पीछे भागते हैं उसको पकड़ने के लिए, और वह अकेला और हम इतने जने होने के कारण उसको पकड़ लेते हैं।